जब गाय का बच्चा पानी पीने के लिए आया तब उसके सामने बड़ा सा शेर आया। वो घबरा गया और उसको शेर ने पकड़ लिया। अब क्या होगा? तब उसे बचाने के लिए कौन आएगा? तो उसकी माँ जो आई तब उसे डराने। वैसे कितनी भी बड़ी मुसीबत आए तो ऐसे डर का सामना करते हैं। सब्सक्राइब।